Hello friends, a very warm welcome to all of you in Advent Info Hub। और मैं उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे और अपनी सेहत का ख्याल अच्छे से रख रहे होंगे। एंड और आपके लिए हम आज एक ऐसा एजेंट लेके आए हैं, ऐसा सब्सटेंस लेके आए हैं जो आपकी इम्यूनिटी को और भी ज़्यादा बूस्ट करेगा, आपको बीमारियों से लड़ने की ताकत देगा। जी हाँ, आज हम आपके लिए लेके आए हैं विटामिन सी, विटामिन D3 एंड जिंक सॉफ्ट जेलेटिन कैप्सूल लेकर आए हैं। इसके मेन क्वांटिटी जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो है विटामिन सी, विटामिन D3 एंड एक मिनरल दिया गया है जो कि है जिंक। एंड सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि विटामिन्स होते हैं क्या है। विटामिन्स जो होते हैं वो नेचुरली अकरिंग ऑर्गेनिक सब्सटेंस होते हैं जो कि बहुत कम क्वांटिटी में हमारी बॉडी को रिक्वायरमेंट होती है, लेकिन ये ज़रूरी होता है नॉर्मल हेल्थ एंड फंक्शनिंग ऑफ द बॉडी के लिए। और क्योंकि ये बॉडी में खुद सिंथेसाइज नहीं होते हैं तो हमें ज़रूरत होती है कि हम इसे अपने डाइट के थ्रू लें। एंड जो इसमें जो विटामिन सी है वो वाटर सॉल्युबल विटामिन है एंड विटामिन D3 जो है वो फैट सॉल्युबल विटामिन है। जिंक जो है वो मिनरल कैटेगरी का है। तो सबसे पहले मैं बताती हूँ विटामिन D जो होता है वो क्यों ज़रूरत होती है हमारे बॉडी को। एंड विटामिन D के जो फॉर्म होते हैं 3 फॉर्म्स होते हैं। विटामिन D1, विटामिन D2 which was called calciferol and विटामिन D3, बट D1 जो होता है वो एक्टिव नहीं होता है। एंड विटामिन D को अगर आपकी बॉडी में कमी हो गई है तो अदर जो सोर्सेज होते हैं वो मैं डाइट के थ्रू बता रही हूँ, वो है एग यॉक, मिल्क, बटर, फिश, लिवर ऑयल। एंड जो बच्चों की स्किन होती है, स्मॉल बेबीज़ की, वो सनलाइट से वो कैपेबल होते हैं विटामिन D3 को सिंथेसाइज करने में। तो बच्चों को अगर विटामिन D3 या फिर विटामिन D की कमी हो गई है तो उन्हें सुबह की सनलाइट रोशनी लेनी चाहिए, बिकॉज उनमें नेचुरल कैपेसिटी होती है कि वो विटामिन D को सिंथेसाइज कर लेते हैं थ्रू सनलाइट के लिए। एंड मैं बताना चाहूँगी व्हाट इज़ द इम्पॉर्टेंट फंक्शन ऑफ D3। D3 जो होता है वो प्रोमोट करता है जनरल ग्रोथ को एंड promote the absorption of calcium and phosphorus by intestine। और विटामिन D3 की कमी से क्या हो सकता है मैं बताती हूँ। ये होता है रिकेट्सिया जो होता है वो चिल्ड्रन में होता है, एंड ऑस्टियोमलेशिया जो कि एडल्ट्स में होता है। विटामिन D3 की जो डेली रिक्वायरमेंट होती है वो होती है 400 इंटरनेशनल यूनिट पर डे होती है। बट अगर आप विटामिन D3 एक्सेस में ले रहे हैं तो इससे हाइपरकैलेमिया हो सकता है, एनोरेक्सिया हो सकती है, नॉजिया, वॉमिटिंग एंड डिपोजिशन ऑफ कैल्शियम इन अ सॉफ्ट टिश्यू हो सकता है। तो आपको ना तो विटामिन D3 ज़्यादा लेना है ना कम लेना है। कई बार क्या होता है कि हम डाइट के थ्रू से विटामिन लेते हैं तो या तो ज़्यादा हो जाता है या कम हो जाता है। तो ज़रूरी है इसमें एक मेजर्ड क्वांटिटी दी गई है, ना इससे आपको कमी होगी और ना ज़्यादा होगी। तो आप ये कैप्सूल ज़रूर ट्राई करें। उसके अलावा जो है इसमें विटामिन सी है। विटामिन सी जो होता है वो एक क्रिस्टलाइन सब्सटेंस होता है, वो जो कि बहुत एसिडिक होता है टेस्ट में। और विटामिन सी के जो सोर्सेज होते हैं वो मैं बताना चाहूँ जो आप नेचुरल सोर्स से ले सकते हैं, वो फ्रेश ग्रीन वेजिटेबल्स में आपको रिच क्वांटिटी में विटामिन सी पाया जाता है। उसके अलावा कैबिज, स्पाइनक, कुकुम्बर, आंवला में बहुत ज़्यादा विटामिन सी होता है और ये जो होता है आपको हेल्थ को नॉर्मल फंक्शनिंग के लिए इम्पॉर्टेंट होता है। लेमन में भी, ऑरेंज एक्सेट्रा, इन सब चीज़ों में विटामिन सी पाया जाता है।
एंड मैं फंक्शन बताना चाहती हूँ कि वाई इट वॉज इम्पॉर्टेंट। विटामिन सी हमें लेना क्यों ज़रूरी है, बिकॉज इट कंसर्न इन्वॉल्व इन द मेटाबॉलिज्म ऑफ बोन टिश्यू, टीथ, कोलेजन। कोलेजन सिंथेसिस में हेल्प करता है, टायरोसिन मेटाबॉलिज्म में। और अगर आप विटामिन सी ले रहे हैं तो ये हेल्प करेगा एब्जॉर्प्शन ऑफ आयरन। अब ये एब्जॉर्प्शन कैसे करता है आयरन का? बाय कन्वर्टिंग फेरिक टू फेरस फॉर्म में इसको कन्वर्ट करके होता है। विटामिन सी की कमी है वो हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे बॉडी में विटामिन सी की कमी हो गई है? तो इसके जो सिम्टम्स होते हैं वो होते हैं लेस डेपोजिशन ऑफ इंट्रासेल्युलर सीमेंटाइन मटेरियल, कैपिलरीज जो होंगी वो फ्रेजाइल हो जाएंगी और बहुत जल्दी ब्लीड करते लगती हैं। वुंड्स जो होते हैं, जो हमारे ज़ख़म हो गए, कहीं भी चोट वोट लग गई, उसकी हीलिंग जो होगी वो बहुत डिलेड हो जाएगी, यानी जल्दी से आपका ज़ख़म नहीं भरेगा। और पुअर डेंटाइन फॉर्मेशंस, गम्स जो होते हैं हमारे फूल जाते हैं, स्पॉन्जी हो जाते हैं, और स्लाइट कुछ भी ज़रा सा भी टच हुआ वो हमारे गम्स जो होते हैं बहुत जल्दी ब्लीड करने लगते हैं। बोन्स जो होते हैं वीक हो जाते हैं विद द माइल्ड डिग्री ऑफ अनीमिया। ये तो थे सिम्टम्स ऑफ डिफिशियंसी ऑफ विटामिन सी। अब विटामिन सी की कमी से कौन सी बीमारी होती है? विटामिन सी की कमी से एक बीमारी होती है, वो है स्कर्वी हो जाती है। डेली रिक्वायरमेंट जो होती है विटामिन सी की वो 30 मिलीग्राम इन्फेंट्स, बच्चों एकदम छोटे जो बच्चे होते हैं उनको 30 मिलीग्राम्स की ज़रूरत होती है, 70 मिलीग्राम्स बड़ों की ज़रूरत होती है। एंड विटामिन सी जो होता है, विटामिन सी, दिस वन इज़ मोर रिक्वायर्ड इन द प्रेगनेंसी, यानी अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूम करने की कोशिश करें विटामिन सी, आइदर थ्रू दिस प्रोडक्ट और नेचुरल सोर्स से। उसके अलावा जो होता है इसमें जो होता है वो जिंक होता है, और जिंक जो होता है मिनरल होता है। एंड मिनरल के जो भी होते हैं बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट फंक्शन होते हैं हमारे बॉडी में। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं बताना चाहूँगी कि मिनरल्स के क्या इम्पॉर्टेंट फंक्शन होते हैं। मिनरल जो होता है वो मेंटेन करता है ऑस्मोटिक प्रेशर को, सेल परमिएबिलिटी को, वाटर डिस्ट्रीब्यूशन को, जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल, ये सब हो गए इसके फंक्शन। एंड अदर फंक्शन जो होता है, जिंक का जो इम्पोर्टेंट फंक्शन होता है वो नॉर्मल डेवलपमेंट में हेल्प करता है, फंक्शनिंग ऑफ इम्यून सेल्स। और ये जो होता है जिंक होता है हेल्प करता है एंटीऑक्सीडेंट एंजाइम्स को, एंड प्रोटेक्ट करता है सेल को ऑक्सीडेटिव डैमेज होने से। सो ये तो थे हमारे 3 जो विटामिन्स, 2 विटामिन और जिंक की बात जो इस प्रोडक्ट में दी गई है। एंड आपको डिफिशियंसी है तो ज़रूर लेना चाहिए, बिकॉज आपको कलेक्टिव एक प्रोडक्ट में एक बैलेंस मेजरमेंट क्वांटिटी में दी गई है। इस प्रोडक्ट में विटामिन सी, D3 एंड 1 मिनरल दैट इज़ जिंक दिया गया है। और प्रोडक्ट की बात करें तो ये एक बहुत ही ऑरेंज कलर के ब्यूटीफुल पैक में दिया गया है, और इसमें जो है 15 जेलेटिन कैप्सूल्स दी गए हैं। अब मैं इसको दिखाती हूँ इनसाइड से इसका व्यू कि ये कैसे इनसाइड से इसकी पैकिंग दी गई है। दिस वन, यही है वो कैप्सूल जिसको मैं आपको दिखा रही हूँ। और इसकी डोजेज कैसे दी गई है मैं बता रही हूँ आपको। इसको आपको 2 कैप्सूल्स लेना है डेली। आफ्टर खाने के 1 घंटे के बाद आपको 2 कैप्सूल्स लेना है। और आपको इसकी स्टोरेज कैसे करनी है, इसको स्टोर करना है कूल प्लेस में, प्रोटेक्ट करना है सनलाइट से। टेम्परेचर दिया गया है प्रोडक्ट पे वो है 25 डिग्री सेल्सियस दी गई है, बिलो रखना है। बच्चों से दूर रखना है आपको इसको। और इसको जो है मैन्युफैक्चर्ड किया गया है बाय विदित हेल्थ केयर द्वारा इसको मैन्युफैक्चर किया गया है। और इसको इट वाज रिकमेंडेड बाय हेल्थ
वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। एंड इसको एक इम्पॉर्टेंट इंडिकेशन दी गई है कि जब आपको लेना है इस कैप्सूल को, वो आपको ओरल थ्रू माउथ से लेना है, और इसको ना ही आपको क्रश करना है और ना ही च्यू करना है, इसको डायरेक्ट आपको वाटर से ले लेना है। प्राइस की बात करें तो प्रोडक्ट जो है वो 135 रुपये का 15 कैप्सूल है, जो कि आपको इजीली अवेलेबल है मार्केट में, आप जाके ले सकते हैं। हमारा वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए। हमारे वीडियो को लाइक करिए, आगे शेयर करना ना भूलिए, एंड प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू सो मच।